गाइज कैसा है सभी लोग। वेलकम टू अनदर वीडियो। उम्मीद करता हूँ सभी अच्छे होंगे। तो गाइज आज अपने पास कुछ धमाकेदार है, कुछ एक ऐसा चीज है प्रोडक्ट जो अनबॉक्सिंग आज हम करने वाले हैं और उसका देने वाले रिव्यू। तो प्रोडक्ट क्या है? तो जी हाँ गाइज, हमारे पास है कीबोर्ड। एक ऐसा कीबोर्ड कॉस्मिक बाइट कंपनी की तरफ से जो कि स्टॉक में रहता ही नहीं है। मतलब इतना इसका ज्यादा डिमांड है कि मतलब ये स्टॉक में आता है, अमेजॉन हो चाहे कॉस्मिक बाइट का खुद का ऑफिशियल वेबसाइट हो, ये आउट ऑफ स्टॉक चला जाता है। तो कीबोर्ड का नाम है कीबोर्ड का डबल शो करता हूँ। तो ये रहा हमारा कीबोर्ड का नाम है कीबोर्ड कॉस्मिक बाइट ब्लैक आई मैकेनिकल कीबोर्ड। और जी हाँ, ये दो वेरिएंट में आता है। एक आता है ब्लू स्विच में और एक आता है ब्राउन स्विच में। तो हमारे पास है ब्राउन स्विच वाला, जैसे आप देख सकते हो यहाँ पर, आपको दिख रहा होगा। तो आज इसी का हम करने वाले हैं अनबॉक्सिंग और देने वाले हैं इन डेप्थ रिव्यू, कैसा है, क्या खराब है, कुछ कॉन्स भी हैं इसमें, मैं बताने वाला हूँ। तो चलते हैं, करते हैं डब्बे को खोलम खोली एंड सेल बिगिन। और जो गाइस, जो भी पहली बार देख रहे हो चैनल, प्लीज मेक श्योर टू सब्सक्राइब। और इसी तरह वीडियो बनाते रहेंगे धमाकेदार बकचोदी वाली। तो मिलते हैं, चलो स्टार्ट करते हैं अनबॉक्सिंग, लेट्स गो। डब्बा खोलने के पहले बात करते हैं इसके कुछ की फीचर्स के बारे में, जो कि डब्बे में प्रिंटेड है, जैसा देख सकते हो। इधर आपको मिलेगा सारा फीचर्स। पहला यूएसबी इनपुट, पता नहीं यार लोग क्यों देते हैं, सबको पता है भाई, PS2 वाले कीबोर्ड तो खत्म ही हो गया, यूएसबी होगा। दूसरा RGB। जी हाँ गाइज, आप इसका RGB सबसे अच्छा है इस प्राइस रेंज में, क्योंकि आपको पता है इस वाले में आपको रो वाइज RGB नहीं मिलेगा। लाइक आपने देखा होगा सबसे कीबोर्ड में क्या होता है कि आपका पहला रो ब्लू होता है, दूसरा रो पिंक होता है, तीसरा कुछ और। तो इसमें लेकिन आप हर की का आप RGB कलर चेंज कर सकते हो, तो जो कि खास बात है। कस्टमाइज है, कस्टमाइज मुझे लगता है कि शायद सॉफ्टवेयर कंट्रोल है इनका, क्योंकि कॉस्मिक बाइट वेबसाइट मैंने जो चेक किया था तो इसका सॉफ्टवेयर शो कर रहा था। बाकी मुझे नहीं पता कि काम करता है कि नहीं, वो हम PC में डालने के इंस्टॉल करने के बाद देखेंगे। ऑल की एंटी घोस्टिंग है। जी हाँ, जिनको नहीं पता एंटी घोस्टिंग क्या होता है मैं उनको बता दूँ। एंटी घोस्टिंग होता है कि जैसे कि अगर 4-5 की प्रेस करते हो एक साथ तो वो सबको रजिस्टर करेगा। वरना पुराने कीबोर्ड क्या होता था कि आप दो की से ज़्यादा दबाओगे, तीसरा की तो वो बीप बीप करने लगता था, वो इनपुट नहीं लेता था। बट इसमें आप एक साथ 10 की दबाओ, कोई फर्क नहीं पड़ता, वो सारे काम करेंगे, सारे के सारे की सपोर्ट लेंगे। ब्रेड केबल है। और नीचे की तरफ कुछ की फीचर दिए हैं, टैक्टाइल रिएक्टिव। इसके जो कीज हैं, जो स्विच होते हैं, ये लोग कंपनी वादा किया है कि इनका लाइफ स्पैन 40 मिलियन होता है, जो कि आप 40 मिलियन बार प्रेस कर सकोगे फिर भी ये ख़राब नहीं होगा। कॉम्पैक्ट डिजाइन है। कॉम्पैक्ट तो मुझे किसी एंगल से लगता नहीं है। मेटल अपर है। जी हाँ, ये जो ऊपर का बॉडी है एल्युमिनियम है, वो हम आगे जाकर आपको दिखाऊंगा क्वालिटी। RGB LED एंड मैकेनिकल की और ब्राउन स्विच। जी हाँ गाइस, ये हमारे पास जो मॉडल है ये ब्राउन स्विच है। इसका ब्लू भी आता है, बट ब्राउन हमने इसलिए लिया है ताकि ये साइलेंट फील हो। तो पीछे चल देखते हैं पीछे क्या क्या लिखा है। पीछे आपको लिखा है कुछ की फीचर्स हैं, प्रोडक्ट नंबर वगैरह वगैरह, ये सब पढ़ने की जरूरत नहीं है। वही सब जो बेसिक आपको 2000-3000 वाले जो कीबोर्ड में आते हैं ना, वही सब बेसिक फीचर है। बस मैं आपको शॉर्ट में ये समझ लो, इस कीबोर्ड ये कीबोर्ड अलग क्यों है, क्योंकि इसमें जो RGB है, सारे स्विच में अपना खुद का RGB कलर है, आप इसको चेंज कर सकते हो हर की का RGB। दूसरा आपको इसमें रिस्ट रेस्ट मिलेगा, हैंड रेस्ट मिलेगा, जो कि इस प्राइस रेंज में बहुत कम कीबोर्ड में देते हैं। तीसरा ब्राउन स्विच आपको अवेलेबल है, जो कि बहुत साइलेंट है एंड स्मूथ है, तो वो यूज करने में मजा आता है। बस ये इसके कुछ की फीचर्स हैं जो मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। इस वजह से ये कीबोर्ड बहुत ज़्यादा फेमस है और एक कीबोर्ड जो बहुत जल्दी आउट ऑफ स्टॉक हो जाता है, स्टॉक में बहुत कम रहता है इन कुछ खास फीचर की वजह से। तो चलते हैं अब डब्बे को करते हैं अनबॉक्स और देखा जाए अंदर प्रोडक्ट है क्या। तो लेट्स बिगिन, लेट्स डू सम अनबॉक्सिंग गाइज। तो यहाँ से पहले मैं ओपन करना पड़ेगा इसका लॉक। ओके, यहाँ से हमने खोला और अंदर की तरफ आपको मिलेगी थर्माकोल की फोम, जिसमें लिपटा है हमारा कीबोर्ड। तो पहले हम दोनों को निकाल लेते हैं बाहर। डब्बे को रखते हैं साइड में, नहीं सॉरी, कीबोर्ड रखते हैं साइड में थोड़ी देर और देखते हैं डब्बे में क्या मिलेगा। डब्बे में मिलेगा एक छोटा सा रिस्ट पैड जो मैं सपोर्ट करता है। मैं बाहर निकालता हूँ, जो कि ये देख सकते हो कुछ ऐसा है। और ये पूरा प्लास्टिक है, प्लास्टिक या फाइबर जो बोल सकते हो, लेकिन क्वालिटी अच्छी है। लाइक ऐसा नहीं है कि आप ये बेंड हो जाएगा, बहुत अच्छी क्वालिटी का। इसके लिए थम्स अप यार कॉस्मिक बाइट। और आपको एक मिलेगा की पुलर, जो आप पकड़ के ऐसे की पुल कर सकते हो। तो ये था, इनको रख देते हैं हम इस साइड में और निकालते हैं अपना कीबोर्ड को देखते हैं क्या है। तो डब्बे को रखते हैं साइड में। तो गाइस, ये रहा हमारा कीबोर्ड। तो इसको फटाफट से थर्माकोल को निकाला जाए बाहर और इसको यहाँ से फोम से बाहर निकालते हैं। तो गाइस, कुछ ऐसा अब देखने मिलेगा आपको कीबोर्ड इसका कॉस्मिक बाइट का, जो कि मुझे फर्स्ट इंप्रेशन बहुत अच्छा लगा गाइज। अब इसकी देख सकते हो, पहला तो जो इन्होंने बोला था ये मेटल है, एल्युमिनियम है, पूरी एल्युमिनियम ऊपर की बॉडी है। एंड अगर आपके घर में अर्थिंग ना हो तो ध्यान से, ये करंट भी मार सकता है खाली पैर में। तो और बात की जाए अगर स्विच की, तो आप जैसा देख सकते हो बहुत साइलेंट है गाइज,
तो देखो आप ब्लू स्विच आप यूज करोगे तो आपको पता चलेगा बहुत ज़्यादा टक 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 आवाज़ करता है। ये भी करता है नो डाउट, बट ये थोड़ा साइलेंट होता है ब्लू स्विच के। ब्लू स्विच बहुत ज़्यादा आवाज़ करता है, बहुत ज़्यादा नॉइज होता है, वो नॉइज पे बनाया जाता है। एंड इसमें टोटल 104 कीज है, फुल साइज कीबोर्ड है। पीछे की अगर बात करें तो आपको यहाँ पे ब्रेड केबल का ये मिला है होल्ड करने के लिए, फंसाने के लिए। आपको कुछ स्टैंड मिल जाएगा जो कि बहुत अच्छा है, मतलब लॉक होने पे आवाज़ कर रहा है। फिर उसका रबर ग्रिप ताकि आप स्लिपरी सरफेस में ये स्लिप ना करे। यहाँ पे कुछ दे रखा है सीरियल नंबर और नाम दे रखा है कीबोर्ड का, मॉडल नंबर। इधर बात करते हैं तो आपको यहाँ पे टोटल 8 फंक्शन की दे रखे हैं आपको, जैसे आप देख सकते हो। होम, माई पीसी, ईमेल, म्यूजिक, फॉरवर्ड बैकवर्ड, म्यूजिक का स्टॉप प्ले, यही सब। यहाँ पे आपको जीएन स्क्रीन लॉक, और ये शायद लाइट का बटन है। ये वॉल्यूम का इधर से आपको नंपैड में दे रखा है, वॉल्यूम बढ़ाने घटाने और म्यूट करने का। ये आपका कीबोर्ड एंड ये स्पेस बटन। यहाँ पे WSD भी एक्स्ट्रा दे सकता है, शायद यहाँ से ब्राइटनेस एंड आप लाइट की इंटेंसिटी वो स्पीड कम एडजस्ट कर सकते हो। तो गाइज यही है कीबोर्ड। तो चलते हैं इसको लगाते हैं पीसी में, उसका देखते हैं कैसा है। और गाइज एक और चीज़ यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे भी RGB है, बटन में तो है और इसी तरह भी RGB है। तो एक की को निकाल के देखते हैं ब्राउन स्विच कैसा दिखता है आपको को। तो हमने ये लगाया यहाँ और इसको खींचेंगे, देख सकते हो जैसा कि ये रहा ब्राउन स्विच जो कि बहुत साइलेंट है। देखो ये तो की टकराते तब ये आवाज़ करता है, वरना ऐसे बहुत साइलेंट है ये, आप जैसा फील कर सकते हो। तो इसको वापस से लगा देते हैं फटाफट से और चलते हैं पीसी पे, ऑन करते हैं और देखते हैं। और बात रही केबल की, तो मैं केबल को बताना भूल गया आप लोगों को गाइज। केबल का क्वालिटी बहुत अच्छा है, ब्रेडेड है, जी हाँ। USB गोल्ड प्लेटेड है, जैसे आप देख सकते हो गोल्ड प्लेटेड USB दिया उन्होंने, इसलिए थम्सअप काफ़ी लंबा चलेगा। बहुत ज़्यादा ड्यूरेबल वायर है, और मैं अकॉर्डिंग टू मी ये शायद 1.5 मीटर का वायर होगा। तो गाइस यही है कीबोर्ड के बारे में। तो अब चलते हैं पीसी से लगाते हैं, देखते हैं इसके RGB इफेक्ट्स वगैरह कैसे हैं एंड कैसा इंप्रेशन देता है, ये यूज करने में कैसा लगता है, टाइपिंग करके देखेंगे। सो लेट्स सी। जैसा आप देख सकते हो हमने लगा दिया अपने कीबोर्ड को पीसी में, और आप देख सकते हो यहाँ पे पूरी लाइटिंग चल रही है, हर की में अपना खुद का अलग लाइट है। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो, इसके बारे में बता भूल गया था, ये आपको इंडिकेशन यहाँ पे नमलॉक कंडीशन दे रखा है, विंडोज की का दे रखा है। अगर आप विंडोज दबाओगे, जैसे मैं देखो मैं लॉक करता हूँ फंक्शन प्लस विंडोज, तो देख सकते हो यहाँ पे विंडो की लॉक हो चुका है। मैं विंडो जब प्रेस करूँगा तो मेरे सिस्टम में वो स्टार्ट खुलेगा ही नहीं, तो ये भी एक तरह का लॉक है। आप जैसे गेम खेलते वक्त गलती से प्रेस हो जाता है विंडो की, तो गेम में जो होता है उसको रोकने के लिए यहाँ पे स्क्रॉल लॉक दे रखा है, यहाँ पे दे रखा है कैप्स लॉक, और ये मुझे शायद समझ नहीं आ रहा है ये क्या है, बट वी विल फिगर इट आउट। एंड अब देख सकते हो यहाँ पे हमने लगा दिया है डिस्क पैड, जैसे आप देख सकते हो यहाँ पे पूरा चेस लग चुका है। इसको लगाने का बहुत सिंपल तरीका है, जिसको नहीं पता, यहाँ पे 2 क्लिप्स है, 2 क्लिप्स को अटैच करना होता है इधर और इधर, उसके बाद आपका लग जाएगा। तो ये कीबोर्ड है। तो बात करते हैं इसके बारे में इसकी टाइपिंग एक्सपीरियंस के बारे में और लाइटिंग के बारे में। तो लाइटिंग के लिए गाइस आपको फंक्शन प्लस ये स्क्रॉल लॉक दबाना पड़ेगा। तो जैसे आप देख सकते हो मैं फंक्शन प्लस स्क्रॉल लॉक दबाता हूँ, इसकी लाइटिंग मोड चेंज हो गई। ये एक पहला मान लो, इसमें टोटल 14 बैकलाइट मोड है, लाइटिंग मोड्स, 3 ब्राइटनेस लेवल है एंड 4 स्पीड लेवल है। तो बस यही सब इसमें लाइटिंग इफेक्ट्स हैं, मोड्स हैं। और लाइट का क्या है, लाइट आपको बस एस्थेटिक में देखने में अच्छा लगता है, बाकी तो आप कीबोर्ड नॉर्मली यूज करोगे। टाइपिंग स्पेस में बता देता हूँ गाइज। तो टाइपिंग स्क्रीन जैसे मैं टाइप कर देखता हूँ तो आपको पता चल जाएगा फीडबैक कैसा आता है। जैसे अपना नाम कर रहा हूँ, सब्सक्राइब टू संस्कारी, और है गाइज सब्सक्राइब कर देना। तो कुछ इस तरह का आवाज मिलेगा आपको।
तो बस यही है गाइज, कीबोर्ड 2500 और 3000 के बीच में इसका प्राइस आता है, जो कि मुझे बहुत बढ़िया है। बात कर लेते हैं अगर इसे सॉफ्टवेयर कंट्रोल के अंदर सॉफ्टवेयर डाउनलोड करके देखता हूँ, अगर वर्क करेगा तो आपको दिखाऊंगा। तो सी यू गाइज। इनके सॉफ्टवेयर में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है यार, ये सॉफ्टवेयर वर्क ही नहीं कर रहा। लाइक उनके वेबसाइट पे दे रखा है इन्होंने सॉफ्टवेयर ब्लैक आई का, जब देख सकते हो सेम कीबोर्ड है जो मेरे पास मैं यूज कर रहा हूँ, देखो, लेकिन ये वर्क नहीं कर रहा। जैसे मैं फॉर एग्जांपल मैं अगर यहाँ पे लाइट का चेंज करता हूँ, फ्लावर ब्लॉसम से मैं करता हूँ वेव 2, तो वेव में क्या होता है, चलो वेव लेफ्ट टू राइट, तो इस हिसाब से आपको यहाँ पे लाइट ऐसे ऐसे जानी चाहिए, ठीक है, वेव बन के। तो मैं यहाँ पे कलर मोड मुझे सिलेक्ट करने दे रहा है, मैं कलर सिलेक्ट करता हूँ, मुझे रेड चाहिए मान लो, मैं अप्लाई करता हूँ, तो वहाँ अप्लाई हो गया, बट इधर कुछ नहीं हुआ। जैसे देख सकते हो वहाँ रेड क्या था, मैंने यहाँ पे अपना नॉर्मल ये चल रहा है रेनबो इफेक्ट। तो क्या जिनका सॉफ्टवेयर वर्क ही नहीं कर रहा, मैं सिस्टम रिस्टार्ट करके देखा बट कुछ नहीं हो रहा है। तो मैं कॉस्मिक बाइट से ये कहना चाहूँगा गाइज कि प्लीज़ कॉस्मिक बाइट अगर आप वीडियो देख रहे हो तो सॉफ्टवेयर अगर आप दे रखे हो उसका सॉफ्टवेयर सपोर्ट, तो प्लीज़ ठीक करो, बहुत बड़ा बग है। ऐसे मिस गाइड मत करो किसी को भी, कस्टमर को, कि सॉफ्टवेयर सपोर्ट है इसका और सॉफ्टवेयर वर्क नहीं करता। तो गाइस आई होप आप लोगों को कीबोर्ड अच्छा लगा होगा। कीबोर्ड में बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारी लाइटिंग्स हैं, मतलब ये कीबोर्ड उनके लिए ना जो साइड प्लेस में काम करते हैं ऑफिस में, जो उनको नहीं चाहिए कि मैं कुछ भी प्रेस करूं तो फीडबैक से आवाज जनरेट हो, लोगों को परेशानी हो, तो उनके लिए कीबोर्ड बहुत सही है। टाइपिंग स्क्रीन से बहुत अच्छा है, मुझे कोई परेशानी नहीं हुई, सारे की गैप्स मतलब काफ़ी क्लोज है। एंड दूसरी बात, जो उसको RGB लवर हो, बहुत सारे मोड इफेक्ट्स पसंद है, उनके लिए कीबोर्ड बहुत अच्छा है। बहुत सारे RGB इफेक्ट दे रखे हैं, यहाँ साइड में बेजस में भी जैसे हमने देखा था कॉस्मिक बाइट, वो भी दे रखा है लोगों पे। एंड कुछ फंक्शंस है इसमें काफ़ी, लाइटिंग के, ब्राइटनेस, तो बहुत अच्छा कीबोर्ड है। डिस्क ड्रिफ्ट दिखाएगा कि आप हाथ रख सकते हो, आपको कोई परेशानी नहीं होगी, हाथ आपका दर्द नहीं होगा, पेन नहीं होगा। तो मैं अकॉर्डिंग अगर मुझे 10 आउट ऑफ 10 में मुझे अगर रेटिंग करना हो तो मैं इसको 8 दूंगा गाइस, लिटरली 8 दूंगा। बाकी 2 बचे यार, इसका सॉफ्टवेयर सपोर्ट को बहुत जरूरत है कॉस्मिक बाइट को देखने के लिए। सॉफ्टवेयर के नाम पे कुछ नहीं है भाई, बस दे रखा है, सॉफ्टवेयर वर्क करता है नहीं। तो बस यही सब थी। बाय थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज लाइक कर देना, चैनल पर नया तो सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को जरूर दबा देना ताकि आप फ्यूचर की वीडियो मिस ना कर पाए। तो चलिए मिलते हैं। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग, बाय बाय, धन्यवाद।